हाय। कुछ लोग पशुओं जैसे होते हैं, फॉर एग्जाम्पल अ डॉग और अ कैट। जो डॉग होता है ना, उसकी ये फितरत होती है कि अगर ये सामने वाला मुझे खाना दे रहा है तो ये खुदा है, मेरा मेरा भगवान है ये, क्योंकि ये मुझे खाना देता है। मगर वहीं जो बिल्ली होती है ना, शी थिंक्स दैट ये अगर मुझे खाना दे रहा है तो मैं खुदा हूँ, मैं भगवान हूँ, तभी तो मुझे खाना दिया जा रहा है। तो ये फितरत होती है कुछ कुछ पशुओं के बीच में भी। और इसी तरह से कुछ इंसान होते हैं। आप जब उनके लिए कुछ करते हैं तो वो कुछ सोचते हैं कि ये कितने नेक इंसान हैं और ये कितने खुदा के बंदे हैं कि हमारे लिए कुछ करते हैं, और कुछ ये सोचते हैं कि हम खुदा हैं जो ये हमारे लिए कर रहे हैं। तो लाइफ में जब आप किसी भी रिश्ते में अपने एफर्ट्स, अपने कोई भी एफर्ट्स या जान डालें, तो ये सोच के दें कि सामने वाला किस फितरत का है। क्या वो आपको टेकन फॉर ग्रांटेड लेता है एंड ही वॉक्स और शी वॉक्स ऑल ओवर यू एंड यूजेस यू, मिस यूजेस यू एंड डम्प्स यू, और आर दे ग्रेटफुल, आर दे हैप्पी, आर दे सपोर्टिव, आर दे लविंग बैक टू यू, और उतना ही आपके लिए भी करते हैं। तो ज़िंदगी में ये बात हमेशा याद रखिएगा, डू फॉर पीपल हु डू फॉर यू. Do not cross mountains for people who do not cross puddles also for you.